फ्रेंड्स, ज़ुकाम के अंदर खांसी हो जाती है तो ज़ुकाम के लिए भी और खांसी के लिए भी दोनों के लिए ठीक है। ये चाय काढ़ा कह लो या एक किस्म की चाय। तो नुस्खा तैयार करते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले 1 इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके पतीले में डाल दो और 2-2.5 कप पानी डाल दो। उसके अंदर 2 काली मिर्च कूट के डाल दो। छोटी बड़ी सौंफ 1.5 चम्मच दोनों डाल दो और मिश्री स्वाद के अनुसार तुलसी के 4-5 पत्ते डाल दो और पानी को धीमी आंच पर उबलने दो। धीरे धीरे उबलते उबलते वो 1 कप से ज़रा सा कम रह जाए तो आंच बंद कर दो, गैस बंद कर दो, नीचे उतार के छान लो। अब उसमें गरम किया हुआ दूध मलाई हटाकर 2-3 चम्मच डाल दो। ये चाय भी बन गई और काढ़ा का काढ़ा बड़ी स्वादिष्ट। गले में जमी हुई बलगम, फेफड़ों से बलगम, नाक से सारी बलगम को बाहर निकालने की ताकत रखती है ये चाय। सर्दियों में तो सभी को पीनी चाहिए, लेकिन इस टाइम भी बदलते मौसम में अगर ज़ुकाम खांसी हो जाए तो ये बहुत कारगर नुस्खा है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और पब्लिक की सेवा में सबको शेयर करना। धन्यवाद।